सो व्हाट्सअप एवरीबॉडी, इट्स मी योर केडी। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, बैक विद अ न्यू वीडियो। तो हम लोग जा रहे हैं विरार। आज क्यों जा रहे हैं, मतलब छोटी राइड है, तो देखते हैं क्या क्या घूम सकते हैं आज विरार में। अभी हम लोग निकल रहे हैं सांता क्रूज़ के लिए, क्योंकि सांता क्रूज़ में भाई वेट कर रहा है वहाँ पे। और उसके बाद हम लोग गोरेगांव रुकेंगे, हमारे जीजू को पिकअप करेंगे। जीजू मतलब इन द सेंस उसका जीजू, तो उनको। और उसके बाद हम लोग वहाँ से राइड शुरू करेंगे। तो अभी हम लोग जा रहे हैं चेंबूर से हम लोग सांता क्रूज़ जाएंगे, और सांता क्रूज़ से देन गोरेगांव। तो गुड मॉर्निंग। सुबह के बज रहे 5:30, 4:30 बजे ही निकलना था, पर सामने से कुछ रिस्पांस नहीं आया, तो मैंने भी ये नहीं किया ज़्यादा। मैं भी सोने वाला था, बट आफ्टर सम टाइम कॉल आ गया, और वरना तो मैं सो ही गया था। कोई नहीं, चलो। तो भाई वहाँ पे खड़ा है और हम लोग यहाँ पे, तो देखते हैं वहाँ चलते हैं। ये रहा। क्या बोलते भाई? व्हाट्सएप कोकन राइड के बाद अभी हम लोग मिल रहे, बहुत दिनों बाद। कम बॅक गोरेगावला थांबूया डायरेक्ट, आणि नंतर मग पेट्रोल भरू तिकडे भेटेल आपल्याला पुढे पेट्रोल पंप मध्ये भेटेल ना तो। हां, तिथे पेट्रोल भरू आणि मग तिकडनं पुढे जाऊ। तेच बोललो, म्हणून मी अर्धा जॅकेट लावून आलोय। अरे गरम ना होणार, वरना रायनॉक्स तक का रास्ता पता है, पर थिंक कि उसके आगे का जाना है। अभी सांता क्रूज़ से आगे आ चुके हैं। मेरे को थोड़ा ये करने दो। हम लोग पहुंच गए या गोरेगांव पे हम लोग ने एंटॉक उठाई है, ये जीजू। हाँ, तो चलो गणपति बप्पा मोरया, शुरू करते। देर के लिए यहाँ पे ब्रेक लिया था, एंड सो फोटो निकाले थोड़े अच्छे खासे। इस लोकेशन पे रुके हम लोग, और सामने से गाड़ियाँ जाएंगी। अभी देखोगे, अभी रुको थोड़ा। अभी हम लोग ने Z10R, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ देख रही है, Z900, ये सारे गाड़ी देखने मिलेगी यहाँ पे, क्योंकि संडे राइड पे यहाँ पे बहुत सारे राइडर्स आते हैं।
तो देखने मिलेगा। और यूजुअली लोग यहाँ उसी के लिए आते हैं बिकॉज रोड बहुत सही है। चलो सारे सुपर बाइक्स आएंगे। और यहाँ पे ठंड है यार। हाय, मुंबई के ह्यूमिडिटी से बाहर आने के बाद जो ठंड, ये देखो आवाज सुना, आवाज गुड। मेरी फेवरेट बाइक है ये। गई गई गई। मैं डायरेक्ट लेन नहीं करना चाहता, चेंज करना चाहता था इस बाइक के पीछे। बहुत दिनों के बाद ऐसा ये फील के अलग है। सच बात बताओ, अभी जो फील आया है ना, अभी मतलब गाड़ी चलाने के बाद बहुत दिन के बाद वैसे बाहर आके, तो ये थोड़ा अलग लग रहा है। और ये है, यही लाइफस्टाइल है हमारा एज अ राइडर। ऐसा एक ग्रुप होना चाहिए, ऐसा एक ग्रुप होना चाहिए जो कि डेली ऐसा राइड पे जाए हर सैटरडे संडे, जिससे कैसा है ना, रिफ्रेशमेंट होता है। नहीं तो भाई बस प्लान बन रहे हैं और कैंसिल हो रहे हैं, प्लान बन रहे हैं कैंसिल हो रहे हैं, तो वो नहीं चाहिए। बाइक्स को देख के हमारी फीलिंग्स अलग ही है और बाइक्स को लेके हमारी फीलिंग्स अलग है, तो मज़े लेते हैं रोड के। इतना फॉग है ना, अभी मेरे चश्मे में भी फॉग आ रहा है, तो रुक के अभी साफ़ करके अभी चलाना पड़ेगा। पीछे एंटॉक है, आई डोंट नो उसकी क्या कंडीशन है, बिकॉज आई डोंट नो उसकी क्या कंडीशन है पीछे, बिकॉज मेरे अगर इस पर फॉग है तो उसके भी इस पर फॉग होगा, क्योंकि उसने भी स्पेक्स पहना है। देखो अभी हम लोग ब्रिज पे हैं, देखो कुछ भी नहीं दिख रहा है, कुछ भी नहीं। मेरे को चश्मा पूछना पड़ेगा। तो वी आर एट द स्पॉट, होटल आवरा होटल आवरा। तो यहाँ पे हर संडे बाइकर आते हैं और यहाँ पे हर बाइक देखने मिलती है यहाँ पे। अभी तो H2 देखी नहीं है अभी तक। यहाँ पे 1010 आ रहे हैं, यहाँ पे 10 आ रहे। ये ट्रायम ये न्यू है, ये मेरे लिए भी न्यू है। GTL की 1600, ये अपनी GS 120 GS
KTM 650 सारे बाइक देखने को मिल जाएगी आपको। BMW 310, ये 310 ही है, हाँ 310 है। आगे तो बहुत बड़े बड़े BMW जो आगे के दिखाते हम लोग, आगे के दिखाते, बालों को इग्नोर करो। चलो थोड़ा अंदर घूमते हैं। और बाजू में अपनी सपना, मैं अपने खुद के बाइक के बाजू में थोड़ा एक सपना, अपना जो अपना सपना है वो है GS है, ये लेनी है बस, ये लेनी है और काम 25। जिक्सर आई ए जिक्सर आली बघ, जिक्सर आली बघ। हायाबुसा आहे पाटी जिक्सर आहे ना, 2 हायाबुसा आहे, नाही पाटी आहे, हे 2 आहे, एक हाडली आणि जिक्सर आहे, ती पण जिक्सर आहे। घर है लेके चलो हम लोग खाना पीना खाते हैं और बाइक सुबह देखते ही रहेंगे, क्योंकि यही पे है, कहीं जाने नहीं वाले लोग, तो अभी पूरा टाइम यही रहेंगे। और बाद में भी थोड़ी देर बाद फिर ये खाली हो जाएगा पूरा। आज के दिन ये भरा रहेगा और आज शाम तक ये पूरा खाली हो जाएगा, तो देखने मिलेगा। जितना देख सकते हो उतना देख लो। Z 800 को रैप किया है, अच्छा खासा रैप किया, ज़्यादा फंगी नहीं है। ऑग रखा है यहाँ पे, देखो ये कार्बन फाइबर लग रहा है, कौन से की कार्बन फाइबर है, पूरा कार्बन फाइबर है लग रहा है। खा के बाहर निकले और बाहर आके देखते तो क्या है, फरारी। चलो अभी यहाँ पे RR भी आई थी, दिखाता हूँ मैं। BMW RR या ये KTM जो हमारे साथ आ रही थी वो ये KTM है। हायाबुसा मेरे लिए नहीं है कोई, Z1 है। चलो
अभी हम लोग निकल रहे हैं, हम लोग जा रहे हैं अभी मामा के पास, मतलब भाई के पास। भाई का बर्थडे आज, तो अभी आप आए हैं तो हम लोग जाते हैं। कैफ़े रेसर काट लें, मगर चीज़ काट लें। भाई बोल रहे कैफ़े रेसर दिखाओ। कैफ़े रेसर तू पुढं पुढं डाल रहा है दादा। हाँ सब्सक्राइब करो भाई को। शेयर, मेरा ब्लॉग शेयर करो और इसके ब्लॉग को सब्सक्राइब करो और इसको लाइक करो। ब्लॉग को लाइक मत करना पर इसको लाइक करना जरूर। मार खाइल तो घरी जाना। तो चलो निकलते हैं, हम लोग जा रहे हैं बर्थडे के लिए अभी विरार में। विरार यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, पास ही है। तो वहाँ जाके मामा से भी मिल लेंगे, नहीं तो ऐसा होगा कि यहाँ आए और वहाँ मिल के नहीं गए। तो चलो मिलते हैं। तो कैफ़े रेसर देख के आते हैं। अभी आप लोग ने तो GT कॉन्टिनेंटल ये सब तो कैफ़े रेसर देख लिए रहेंगे, मतलब देखे होंगे, पर ये कुछ पुरानी है। पहले कैफ़े रेसर ऐसे होती थी। कॉन्टिनेंटल ये ही है, कॉन्टिनेंटल ही है, बस इसको ये जो फ्रेम है वो डाला है जो पुराने का कैफ़े रेसर्स पे होती थी। कुछ पुरानी नहीं है ये। वो देखने पे पुरानी लग रही है, देखो यहाँ से देखने में पुरानी लग रही है पर पुरानी है नहीं। अरे कैफे रेसर थी, ये कॉन्टिनेंटल है। कॉन्टिनेंटल GT मधली कॉन्टिनेंटल आहे. मॉडेल आहे. नाही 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 सेम आहे. सेम आहे, फक्त त्यांनी बाजूला फ्रेम लावलाय नवीन एक्स्ट्रा, म्हणून बोललो भाई कॉन्टिनेंटल लिहिले. जुनी मॉडेल अशी एक आहे, जर पाहिजे दाखव. त्यालाही जुने आहेत. चलो निकलते अभी यहाँ से, पेट्रोल भरते और निकलते. चल काय आलं, कुठे भरतोय? सुधी तो ये MRC क्लब के हैं, मुंबई राइडिंग क्लब से। ओके बाय बाय। चलो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। अगर ये कंटेंट अच्छा लग गया तो देखो मैंने क्या बोला था, कंटेंट आएगा, कंटेंट आएगा, आया ना कंटेंट तो और आने वाला है ऐसा कंटेंट और आएगा, तो जमे रहो। इससे भी अच्छा कंटेंट आएगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैंने सोची है, अभी प्लान करनी है और उसको एग्जीक्यूट करना है, ना कि बस हाँ बिजी लाइफ रख के चलना है, क्योंकि अभी चालू करना पड़ेगा। जो हमने सोचा है वो हम लोग इसमें इम्प्लीमेंट करेंगे। चलो देखते हैं क्या कर सकते हैं। अभी मज़े लेंगे, मज़े, आप भी मज़े लो राइड के, और बी सेफ
अभी के लिए मैंने तो गियर्स नहीं पहने, तो इट डजंट मीन कि मैं रेकलेसली ड्राइव कर रहा हूँ। मैंने अपनी लिमिट्स को ध्यान रख के ही ड्राइव कर रहा हूँ अभी भी। अभी अकेला हूँ तो मैं स्पीडिंग करता हूँ, इतना ऐसा नहीं कि स्पीडिंग नहीं कर रहा हूँ मैं, पर मेरी लिमिट मेरे को पता है। एंड दूसरी चीज़, अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो मत खींचो, बेस्ट है। राइड सेफ, टेक केयर ऑफ़ योर फैमिली, ड्रीम बिग एंड अचीव योर गोल्स। चलो मिलते हैं अगले व्लॉग में।